बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम एवरीवन। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। आज की जो मेरी वीडियो है वो एजी ऑफिस केपी में जो जूनियर ऑडिटर के टेस्ट हो रहे हैं उनके बारे में है। मैं खुद ही उसी टेस्ट का एस्पिरेंट रहा हूँ। तो मैं यूट्यूब पे सर्च किया करता था या फेसबुक पे जो ग्रुप्स होते हैं उनमें हम लोगों से पूछते हैं कि क्या तरीक़ाकार होगा, किस टाइपिंग टेस्ट में क्या होगा, उसके बाद इंटरव्यू में कौन से सवाल पूछे जाएंगे। तो बहुत सी बातें सुनने को मिलती हैं लेकिन ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन बहुत कम होती है। तो मेरी यही कोशिश होगी कि मैं आप लोगों को वो सब बताऊं जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है एंड इंशाल्लाह वो उसी तरह ही होगा जैसे मैं आप लोगों को कहूँगा। तो मैं एजी केपी के में अपियर हुआ हूँ जूनियर ऑडिटर में एंड अल्हम्दुलिल्लाह मेरे तो रिज़ल्ट बहुत अच्छे आए हैं, टाइपिंग में भी इंटरव्यू में भी। तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगा कि पहले तो टेस्ट होता है जो मेरिट बनता है, उसमें अगर आपका नाम आता है तो आपको लेटर आएगा फॉर टाइपिंग एंड इंटरव्यू। टाइपिंग में क्या होगा, टाइपिंग टेस्ट वो लेंगे, टाइपिंग मास्टर के थ्रू वो लोग टाइपिंग टेस्ट लेते हैं। अगर आप में से किसी ने टाइपिंग मास्टर को यूज़ किया है तो उन्हें अंदाज़ा होगा जब हम उसे ओपन करते हैं तो पहले तो नेम वगैरह आता है, ठीक है, हम नेम लिख लेते हैं। उसके बाद जब हम जाते हैं तो साइड पे एक इस तरह प्रेफेस होता है, उसमें कोर्स लिखा होता है, उसमें बाकी चीज़ें होती हैं एंड उसमें एक होता है टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। टाइपिंग टेस्ट में वो आपसे टाइपिंग लेंगे एंड टाइपिंग टेस्ट में जितने पैराग्राफ हैं आई थिंक 10-12 हैं, तो उसमें से जो भी पैराग्राफ वो आपको दे दे आपने उसमें ही टेस्ट देना है एंड पैराग्राफ सबके लिए सेम होता है। अगर कोई ये सोचता है कि मैं कि वो एक लगा देगा फिर मैं कुछ करके उसे चेंज कर दूंगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा शॉर्टकट तरीके इसके बारे में आप ना ही सोचें तो बेहतर है। प्रैक्टिस करें इसके, टाइपिंग मास्टर पे आप लोग प्रैक्टिस करें एंड बहुत से लोगों के मैं अब पोस्ट देखता हूँ फेसबुक पे जो स्पेसिफिक ग्रुप्स हैं जूनियर ऑडिटर्स के एंड इसके अलावा लोगों के मैं कमेंट्स देखता हूँ तो लोग कहते हैं मेरी स्पीड नहीं बढ़ रही। तो क्या मसला होता है कि उन्होंने 1 वीक दिया होता है टाइपिंग या 2 वीक्स 3 वीक्स। आपकी टाइपिंग स्पीड इसमें बिल्कुल नहीं बढ़ेगी। मैंने खुद 3 मंथ्स दिए हैं टाइपिंग को एंड मेरी अल्हम्दुलिल्लाह स्पीड 60 के आसपास है। तो मैंने टेस्ट में भी बहुत अच्छा स्कोर किया था एंड तो मैं आप लोगों से कहूँगा कि आप लोग अगर कॉमर्स के स्टूडेंट हैं, आपने BCom किया है, आपने MCom किया है, आपने MBA किया है, BBA किया है, तो फिर तो आपको ये माइंड में रखना है कि आपके जो भी पोस्ट आएंगे वो अकाउंट से रिलेटेड होंगे, कंप्यूटर से रिलेटेड होंगे एंड कंप्यूटर में आपको मस्ट टाइपिंग स्किल आपकी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो कोई भी शॉर्टकट नहीं है एंड जिन कैंडिडेट्स का स्पीड घर में 50 तक होता है, घर में 50 वर्ड पर मिनट, तो उनका टेस्ट वहाँ पे थोड़ा सा प्रेशर होता है इंसान पे, तो वो आपका 40, 44, 45 तक आएगा ज़्यादा से ज़्यादा। अगर आप बहुत भी अच्छा कर लें, आप प्रेशर को हैंडल कर लें तो आपकी स्पीड 45 तक आ जाएगी, ठीक है। एंड तो ये था टाइपिंग मास्टर के बारे में एंड आपसे ऑनलाइन भी टेस्ट ले सकते हैं, लेकिन ये जो मेरा एक्सपीरियंस इस बार हुआ है 2021 में अगस्त में जो टेस्ट हो रहे हैं, आप लोगों को पता होगा, तो उसमें टाइपिंग मास्टर के थ्रू लेते हैं। बाज़ औक़ात बाज़ डिपार्टमेंट में जैसे आप NTS के थ्रू अगर कोई ऑडिट वगैरह कोई कंप्यूटर ऑपरेटर का टेस्ट होता है तो उसमें आपसे ऑनलाइन भी ले सकते हैं। तो उसमें आपको कोई पेज सामने रख देते हैं कि इसको आपने टाइप करना है एंड कभी कभार MS Word पे आपसे लेते हैं, पहले से पैराग्राफ होता है, आपने उसमें टाइप करना होता है। लेकिन फ़िलहाल हम जूनियर ऑडिटर की ही बात करेंगे। अच्छा, उसके बाद फॉर एग्ज़ाम्पल 70 या 80 लड़कों ने पास किया टेस्ट, ठीक है, 70-80 लड़के आए हैं, कॉल हुए हैं, इनमें से एवरेज जो रहा है, एवरेज वो
22-23 ने पास किया हुआ है इस बार। तो ये बहुत कंपटीशन बहुत कम हो जाता है। जो लोग पास कर जाते हैं उनके लिए बहुत अच्छा मौका होता है कि वो इंटरव्यू में अच्छा परफॉर्म करने के बाद अपने आप को फेवरेट करा पाएँ फॉर जूनियर ऑडिटर पोस्ट। तो आप ख़ुद सोचिए कि लोग स्टडीज़ करते हैं लेकिन वो इस छोटी सी स्किल पे तवज्जो नहीं देते, तो बहुत अच्छे मार्क्स वाले बाहर हो जाते हैं। तो उसके बाद जो लोग टाइपिंग टेस्ट पास कर देते हैं तो वो फिर इंटरव्यू के लिए आगे जाते हैं। ठीक है, इंटरव्यू के लिए वो फिर इंटरव्यू के लिए आगे जाते हैं एंड उसके बाद इंटरव्यू लिया जाता है। इंटरव्यू कोई ऐसी नहीं होती जैसे कि हम सुनते हैं कि बहुत टफ होती है। मेरा जब टेस्ट हो रहा था तो मैंने बहुत बातें सुनी, कोई कह रहा था कि इस लेवल की इंटरव्यू होती है, कोई कहता है वो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेरा माइंड स्टेबल था, मैंने प्रेशर नहीं लिया एंड इंटरव्यू जो होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा आप वहाँ पे अगर बहुत लंबा हो जाए तो आपके 8 मिनट इतना टाइम होता है। ठीक है, तो अब आप खुद ही माइंड में ये रखें कि अगर ये 8 मिनट में सर्वाइव कर गया तो आपके हाथ में एक अच्छी जॉब होगी, अच्छे डिपार्टमेंट में आपकी एक अच्छी जॉब होगी। तो 8 मिनट इंसान अपने आप को थोड़ा सा अंडर प्रेशर ना होने दे तो बहुत फ़ायदा होता है। एंड सवालात किस टाइप के आते हैं, क्वेश्चन जो होते हैं वो अकाउंटिंग से होते हैं। ठीक है, अकाउंटिंग से होते हैं। नंबर 2 कॉस्ट अकाउंटिंग। ये जो मैं बता रहा हूँ ये मैंने वहाँ पे जो कैंडिडेट्स होते हैं उनसे मैं पूछता हूँ कि आप लोगों से क्या क्या पूछा गया है। एंड इसके अलावा ऑडिटिंग में होते हैं। ये 3 आपके सब्जेक्टिव ज़्यादातर सब्जेक्ट जो पोर्शन होता है इंटरव्यू में वो इन्हीं तीनों में से आएगा। एंड इसके अलावा जो आप लोगों से जनरल पूछे जाते हैं, जो जनरल होंगे, ठीक है, जनरल क्वेश्चंस जो होंगे उनमें से मिनिस्ट्रीज़ जो होती हैं, मिनिस्ट्रीज़ के फाइनेंस मिनिस्टर कौन है एंड बाकी मिनिस्ट्रीज़ के बारे में आपसे पूछा जाता है, प्रेसिडेंट कौन है। और इसके अलावा अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ कि जिस दिन आपका टेस्ट हो, स्पेशली अकाउंट्स की फील्ड वालों का, तो आप लोग उसी दिन डॉलर उसका रेट आप जानें। एंड इसके अलावा स्टॉक एक्सचेंज में क्या रेट्स चल रहे हैं उनके यूनिट्स आप लोग जानें। एंड ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जैसा कि जीडीपी हो गया, जीएनपी हो गया, ठीक है, एंड सो ऑन, इस तरह कुछ और पॉइंट्स हैं। एंड अब सवाल कौन कौन से पूछेगा, ये तो मैंने आप लोगों को सब्जेक्ट्स बताए कि इन सब्जेक्ट्स में आप लोगों से सवाल पूछे जा सकते हैं। अब इन सब्जेक्ट्स में कौन से सवाल पूछे गए हैं, तो वो उनमें से जो मुझे याद हैं, डिप्रिसिएशन, ठीक है, डिप्रिसिएशन। नंबर 2 एमोर्टाइजेशन, नंबर 3 वर्किंग कैपिटल एंड ट्रेड कैपिटल में क्या फ़र्क होता है। वर्किंग कैपिटल वर्सेस ट्रेडिंग कैपिटल, ठीक हुआ। एंड इसके अलावा डिविडेंड क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा जो है कॉस्ट अकाउंटिंग, व्हाट इज़ कॉस्ट अकाउंटिंग, मैनेजरियल अकाउंटिंग, कॉस्ट अकाउंटिंग, मैनेजरियल अकाउंटिंग, ठीक है। ये फिर मैं वीडियो बहुत लंबी हो रही है, तो इस तरह की जो बेसिक सवाल होते हैं, बैलेंस शीट, ट्रायल बैलेंस हम क्यों बनाते हैं, बैलेंस शीट हम क्यों बनाते हैं। एंड इसके अलावा जो है मैंने रजिस्टर में बहुत कुछ अपने साथ लिखा हुआ है, नोट किया हुआ है, तो मैं उससे आप लोगों को बताता हूँ। व्हाट इज़ डिबेंचर, ठीक है,
इसके अलावा जो है डिफ्लेशन एंड इन्फ्लेशन, ठीक है। ब्रेक इवन पॉइंट भी एक टॉपिक है, इसको भी आप लोग देख लें तो अच्छा होगा। नेट लॉस क्या होता है, ठीक है, नेट प्रॉफिट क्या होता है, और इसके अलावा IMF, अच्छा ये जनरल में है, IMF के बारे में आप थोड़ा सा पढ़ लें, ठीक है, क्योंकि सवाल पूछे जाते हैं तो हाँ आप लोगों को जवाब देने ही होते हैं। अच्छा, ऑडिट में क्या होता है, इंटरनल ऑडिट क्या होता है, एक्सटर्नल ऑडिट क्या होता है, ऑडिट के कितने टाइप्स हैं। इसके अलावा बैंकिंग में अक्सर हमसे पूछा जाता है कि बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, ठीक है, एंड सो ऑन, इस तरह के सवाल होते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स, ये एक मैंने आप लोगों को व्यू दिया, आई होप कि ये आप लोगों को हेल्प करेगा, क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है। तो विश यू ऑल द बेस्ट, एंड आप इंटरव्यू के फेज तक तभी आएंगे जब आप टाइपिंग क्लियर करेंगे। टाइपिंग आपका क्लियर नहीं होगा तो आप इंटरव्यू में नहीं आ सकते। तो ऑल द बेस्ट, एंड कोई भी सवाल हो